नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल झा और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल झाजी मेडिसिन एडवाइस में। फ्रेंड्स, आज हम आपको बताने वाले हैं कासामृत हर्बल कफ सिरप के बारे में। इसके क्या क्या फ़ायदे हैं, पूरी जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक देखें। फ्रेंड्स, सबसे पहले जान लेते हैं इसमें कौन कौन से तत्व मिश्रण किए गए हैं। पहला है सोम लता, तुलसी, मुलेठी और अडुलसा। अब हम जान लेते हैं ये सभी तत्व क्या क्या काम आती है। सोमलता का कार्य श्वास फूलने व श्वास की नली की सूजन कम करने में हमारी मदद करता है। ये अस्थमा के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। फ्रेंड्स, अब हम जान लेते हैं तुलसी के बारे में। कफ को बाहर निकालने में हमारी मदद करता है और कई प्रकार के ज्वार में लाभकारी है। फ्रेंड्स, अब हम जान लेते हैं मुलेठी के बारे में। ये गले की खड़ास और खसखसाहट और खिचखिचाहट को दूर करने में हमारी मदद करती है। अब हम जान लेते हैं अडुसा के बारे में। ये हमारे श्वास की नली को फैलाता है, जिससे हमें सांस लेने में सुविधा हो जाती है और हमें अच्छे से सांस ले पाते हैं। ये हमारे शरीर के एलर्जी को भी कम करने में हमारी मदद करता है। कासामृत सिरप बहुत ही यूज़फुल सिरप है। इसे बैद्यनाथ कंपनी वाले ने बनाया है और ये मार्केट में 100 ml और 200 ml पैकिंग में अवेलेबल है, जिसकी MRP प्राइस 100 ml की बात करें जो रेगुलर मार्केट में चलता है 80 रुपये की है और ये आपको किसी भी मेडिकल शॉप पे आसानी से मिल जाएगी। फ्रेंड्स, ये सिरप आयुर्वेदिक है। इसमें अल्कोहल की मात्रा 0 है। ये सिरप यूज करने से आपको नींद या आलसीपन नहीं आएगा और ये सिरप बच्चों और महिलाओं के लिए भी बहुत ही सेफ है। इसका यूज़ कोई भी कर सकता है। फ्रेंड्स, ये सिरप किसी भी प्रकार के खांसी में बहुत ही लाभकारी है। ये सिरप अगर आपको खांसी या जुखाम या कफ जैसी समस्या हो जाए तो इस सिरप को आप यूज कर सकते हो। फ्रेंड्स, अभी के लिए इतना ही। फिर मिलेंगे आप सबसे अगले वीडियो में। मेडिसिन से रिलेटेड नए नए जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटे को दबा दें, ताकि हमारा आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, दोस्तों के साथ शेयर करो। जय हिंद, जय भारत।